ओए दादा, बीड़ी है क्या? हाँ, कहाँ से लाया था? उधर से आगे मिल रही क्या? अच्छा। हाँ, अगर अच्छा अकेले के लिए बीड़ी एक्स्ट्रा नहीं है क्या तेरे पास? अगर एक्स्ट्रा नहीं है तो तुझे ये बीड़ी फेंकनी पड़ेगी। नहीं, तुझे गैस बन रहा कुछ ही बन रहा मुझे नहीं पता, पर बीड़ी फेंकनी पड़ेगी। फेंक उसे। हाँ भाई, फेंक। फेंके। भाई, पता है एक है तेरे पास, कोई बात नहीं, पर मुझे चाहिए थी, अब तू नहीं दे रहा तो भाई फेंक उसे। फेंक दो बाबा। अगर नहीं फेंकी तो तुझे फेंक दूंगा यहाँ से। ले। हाँ, हमारे ही वहाँ ऐसा ही होता है।